क्या आपके फ़ोन में बोया का माइक काम नहीं कर रहा है? डोंट वरी, आप एक फ़ोन की सेटिंग चेंज करेंगे, उसके बाद में आपके फ़ोन में बोया का माइक प्रॉपरली काम करने लग जाएगा। सबसे पहले तो आप बोया के माइक में एक स्विच है, उसको आप ऑफ स्मार्टफोन पे कर देना। उसके बाद में आप फ़ोन की सेटिंग ओपन करना। फ़ोन की सेटिंग में आप देखना ऑप्शन साउंड एंड वाइब्रेशन का, इसको आप ओपन करना। साउंड एंड वाइब्रेशन में आप अदर सेटिंग्स को ओपन कर लेना। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिफ़ॉल्ट रिकॉर्डर। अगर फ़ोन ब्रांड के हिसाब से आपको ये ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिल पाता है तो आप फ़ोन की सेटिंग में सर्च कर लेना रिकॉर्डर। सर्च करके इसको आप ओपन कर लेना। अब आपके सामने ऑप्शन रहेगा डिफ़ॉल्ट रिकॉर्डर का, इसको आप ओपन करना। इसको ओपन करेंगे तो दो ऑप्शन आपके सामने शो होंगे, ऑटो सेलेक्ट और दूसरा ऐड ऑन। मेरे फ़ोन में अभी आप देख पा रहे हैं कि ये ऑप्शन अभी ऐड ऑन पे है, जिससे मेरे फ़ोन में बोया का माइक प्रॉपरली काम कर रहा है। आपके फ़ोन में देखना ये ऑप्शन ऑटो सेलेक्ट पे रहेगा, जिससे आपके फ़ोन में बोया का माइक प्रॉपरली काम नहीं कर रहा है। आपको क्या करना है, ऐड ऑन पे क्लिक करना है और ऐड ऑन पे क्लिक करते ही ये ऑप्शन ऐड ऑन पे हो जाएगा। उसके बाद में आपके फ़ोन में बोया का माइक प्रॉपरली काम करने लग जाएगा। थैंक यू। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस प्रकार के और वीडियोज़ आपको फ्यूचर में मिलती रहेगी। थैंक यू वेरी मच।